वीडियो शुरू होने से पहले अपने हेडफोन्स या ईयरफोन्स ज़रूर लगा लें। जनवरी का महीना और उस पर दिल्ली की सर्दी। चारों तरफ कोहरा ही कोहरा था। मैं और मेरे दो दोस्त अभिनव और विशाल अपने तीसरे दोस्त वैभव की शादी में जा रहे थे। मैं ऑफिस के किसी काम की वजह से काफ़ी लेट हो गया था। ऑफिस का काम ख़त्म करके मैं सीधा अपने घर पहुंचा और तैयार होकर अपनी कार स्टार्ट करके निकल गया। बहुत लेट होने की वजह से मैंने शॉर्टकट का रास्ता पकड़ा। मैं दिल्ली कैंट रोड से होता हुआ जा रहा था। वैसे मैं वहाँ से कई बार अक्सर गुजरता रहता था, लेकिन उस रात पूरे रोड पर एक अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था। कार की विंडोज़ बंद होने के बाद भी जैसे सर्द हवाएं मेरे सीने से पार जा रही हों। कि तभी मेरी जेब में रखा फ़ोन बजा। मैंने फ़ोन निकाल कर देखा तो विशाल की कॉल थी। मैंने जैसे ही फ़ोन उठाया कि न जाने कहां से अचानक से वो बिल्ली मेरी कार के आगे आ गई। कार का बोनट खून में सन चुका था। गाड़ी की नंबर प्लेट पर उस बिल्ली की काली खाल चिपकी हुई थी। हेलो। इस सब के बीच में भूल गया हेलो कि फोन पर विशाल की कॉल है। हेलो निलॉय, आवाज आ रही है क्या? हेलो हेलो। आवाज आ रही है? क्या हुआ? वो कार के आगे न जाने कहां से एक बिल्ली आ गई। अच्छा, तो ठीक तो है ना? हाँ, मैं ठीक हूँ। अब पहुंचकर बात करता हूँ। मैंने फोन रखा और कार स्टार्ट की। थोड़ी आगे पहुंचा ही था कि रोड के किनारे एक कार से धुआं ही धुआं निकल रहा था और उसी के पास में एक लड़की खड़ी थी जिसने मेरी तरफ देखकर लिफ्ट मांगी। देर रात किसी लड़की का एक सुमसाम जगह पर होना मुझे थोड़ा अजीब लगा। फिर भी मैंने बात को आई गई करते हुए कार लड़की के पास जाकर रुकी और पूछा, क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकता हूँ? दरअसल वो मेरी कार खराब हो गई है, तो क्या आप मुझे थोड़ा आगे तक छोड़ देंगे? हाँ, क्यों नहीं, बेशक। वैसे कहाँ जा रही हैं आप? यहीं पास में ही मेरी एक फ्रेंड की शादी है। क्या नाम है उनका? अंजलि। मैंने उसे बताया कि मैं भी एक शादी में ही जा रहा हूँ और जिस लड़की से मेरे दोस्त वैभव की शादी हो रही थी उसका नाम भी अंजलि ही था। फिर कुछ देर के सन्नाटे के बाद, क्या हम एक गेम खेलें? गेम? किस तरह का गेम? निलॉय ने हंसते हुए पूछा। ओके, मैं तुमसे 3 सवाल पूछूंगी। तुम्हें गलत जवाब देने होंगे, सिर्फ हाँ या ना में। साउंड इंटरेस्टिंग। पूछो। क्वेश्चन नंबर 1, क्या तुम्हारी शादी हो गई है? नहीं। गुड बॉय। दूसरा सवाल, तुम्हारा अफेयर तुम्हारी बॉस की बीवी के साथ चल रहा है ना? इस बार निलॉय ने थोड़ा रुकते हुए जवाब दिया, हाँ। अच्छा, अब लास्ट क्वेश्चन, तुम्हारे वॉलेट में तुम्हारी मरी हुई बीवी की फोटो रखी है? इस पर निलॉय ने गुस्से से भड़कते हुए पूछा, Who the hell are you? और मेरे बारे में इतना सब कुछ कैसे जानती हो? निलॉय ने कार साइड रोकी और जैसे ही उसकी नज़र उस लड़की की तरफ पड़ी तो देखा कि उसके पांव पीछे की तरफ उल्टे मुड़ते जा रहे थे और उसकी आंखें गहरे काले गड्ढों में जा रही थी। उसका शरीर भी अब पहले के मुकाबले और बढ़ चुका था। उसके दांत और नाखून किसी पिशाच की तरह पैने हो चुके थे। उसने निलॉय की तरफ हंसते हुए बोला, हार गए निलॉय, सिर्फ गलत जवाब ही देने थे, लेकिन तुमने तो सब कुछ सच बता दिया। और इतना कहकर उसने निलॉय के गले पर काटा
और किसी चमगादड़ की तरह उसका खून पीना शुरू कर दिया। खून पीते ही पीते उसने अपना दूसरा हाथ निलॉय के सीने में घुसाकर उसका दिल बाहर निकाल लिया और फिर निलॉय की कार में चारों तरफ खून ही खून था और वहीं ड्राइविंग सीट पर पड़ी हुई थी उसकी लाश। आखिर कौन थी वो लड़की जिसको निलॉय ने लिफ्ट दी और इस सफ़र को अपनी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र बना दिया। आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। और अगर आपके पास भी कोई स्टोरी है तो प्लीज़ आप अपनी स्टोरी मुझे इंस्टाग्राम पे भेज सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और स्क्रीनशॉट आपको दिख गया होगा, तो गो एंड प्लीज़ फॉलो एंड सेंड योर स्टोरीज ऑन माई इंस्टाग्राम अकाउंट। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।